जंगल के किनारे एक नन्हा पक्षी पेड़ से गिर गया। उसके पंख ठीक से नहीं खुले थे और वह डर से कांप रहा था। पास ही एक गिलहरी अपने लिए खाना जमा कर रही थी। उसने पक्षी को देखा और दौड़कर उसके पास गई। गिलहरी ने कहा, डरो मत, मैं मदद करूंगी। वह नर्म घास लाई, पक्षी को उसमें लपेटा और उसे एक सुरक्षित जगह ले गई। कुछ दिन बाद जब पक्षी उड़ने लायक हो गया तो उसने आकाश में उड़ते हुए गिलहरी से कहा, अब मेरी बारी है मदद करने की। उस दिन से वे दोनों दोस्त बन गए। एक उड़ता था, एक दौड़ता था, लेकिन दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ रहते थे।